कैसा लग रहा है गाड़ी चलाने में? सही लग रहा है सर। नॉलेज सही मिल रहा है, नहीं मिल रहा? मिल रहा है सर। किस जगह से हो? गाँव का नाम? जैतपुरा। जिला कौन सा है? जी सर। दिशा। यहाँ भी जानकारी कैसे हुई? अच्छी मिली सर, दोस्त लेके आया था। अच्छा। पहले चलाइए गाड़ी कभी, क्यों कुछ भाई? पहले चलाइए ना थोड़ी बहुत। हार्वेस्टर चल रहा है। हार्वेस्टर चलाओ, अरे गजब। लेकिन जहाँ थोड़ी अलग अंतर है टेक्निकल।